अफ्रीकन ऑस्ट्रिच। अफ्रीकी शुतुरमुर्ग की गिनती दुनिया के सबसे बड़े पक्षी में होती है। ईमू के मुकाबले शुतुरमुर्ग ज्यादा लंबे होते हैं। हाइट में 2.1 से 2.8 मीटर तक होते हैं। बड़ा शरीर होने के बावजूद ये पक्षी 70 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ने में सक्षम होते हैं। देखने में ये जितने आकर्षक लगते हैं उतने ही खतरनाक भी होते हैं। इनकी टांगें काफी मजबूत होती हैं और इन्हीं से ये हमला करते हैं। हालांकि ये बेवजह किसी पर जल्दी हमला नहीं करते हैं, लेकिन अगर कोई इन्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है तो ये उसका पीछा नहीं छोड़ते हैं। आपको बता दें कि इनकी चोंच इतनी मजबूत होती है कि अगर ये किसी के सिर पर जोरदार हमला कर दे तो उसका सिर तक। सबसे खतरनाक पक्षी आपकी नज़र में कौन है, कमेंट करके जरूर बताइए।